अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर मरियम। आप देख रहे हैं केयर बाय डॉक्टर मरियम। आज हम बात करेंगे पीआरपी के बारे में। पीआरपी क्या होता है, इसके इंडिकेशंस, मतलब ये कहां कहां यूज़ किया जाता है और इसके साथ साथ इसका प्रोसीजर क्या, उससे पहले क्या प्रिकॉशंस लेना है, प्रोसीजर के बाद क्या प्रिकॉशंस लेना है, वो सारी बातें करेंगे। और साथ में मैं अपने एक पेशेंट पे पीआरपी कैसे किया जाता है वो भी दिखाऊंगी। हेल्थ से रिलेटेड और भी वीडियोस आपको अगर देखनी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। हम ब्लड को कलेक्ट करने के बाद ये इस मशीन में डालते हैं जिसमें ब्लड सेंट्रीफ्यूग होता है और फिर आरबीसीज जो होते हैं वो प्लाज्मा से सेपरेट हो जाते हैं। जब सेंट्रीफ्यूगेशन हो जाता है तो आरबीसीज जो होते हैं वो सेपरेट हो जाते हैं। ऊपर का जो प्लाज्मा बचता है हमको उसको सिरिंज में निकाल के फिर उसको इंजेक्ट करना रहता है स्कैल्प में। तो अब हम स्कैल्प में से इंजेक्ट कर रहे हैं प्लाज्मा को। दोस्तों ये जो प्रोसीजर होता है ये मंथली किया जाता है, एक मंथ पे किया जाता है। 3 से 6 सेशंस होते हैं इसके। और इसको करने से पहले जो होता है पेशेंट से कहा जाता है कि वो अपने बाल को धुल कर आएँ। उसके बाद फिर जब वो हमारे पास आते हैं तो हम उसको पूरे प्रिकॉशंस के साथ पहले उसको बाल को क्लीन करते हैं। बिटाडिन सॉल्यूशन से एस्पिरिट्स को उसको क्लीन किया जाता है। उसके बाद फिर पीआरपी का प्रोसीजर स्टार्ट किया जाता है। इसका रिज़ल्ट जो होता है दोस्तों 6 से 9 महीने में एक अच्छा रिज़ल्ट मिलता है हमको। और साथ में ही अगर हम साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो साइड इफ़ेक्ट में इसका कोई ख़ास साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये एक सेफ़ प्रोसीजर होता है। हाँ, इसमें थोड़ा बहुत पेन हो सकता है। इन्फेक्शन चूँकि हमारा खुद का ही कलेक्ट किया हुआ प्लाज्मा होता है, खुद का कलेक्ट किया हुआ ब्लड होता है, इसलिए इन्फेक्शन के चांसेस बहुत कम होते हैं। और अगर पोस्ट प्रोसीजर की बात करें तो पेशेंट को एडवाइस किया जाता है कि प्रोसीजर होने के बाद 3 से 4 दिन तक डाई नहीं यूज़ करना चाहिए और 7 से 8 घंटे तक हेयर वॉश नहीं करना होता है। तो ये सारे प्रिकॉशंस पोस्ट प्रोसीजर जो होता है हम पेशेंट्स को बताते हैं। एलोपेशिया के पेशेंट में जब पीआरपी किया जाता है तो मंथली चूँकि किया जाता है, उसके दरमियान हम पेशेंट को मेडिसिन्स देते हैं खाने के लिए ताकि इसका रिज़ल्ट और अच्छा हो। साथ साथ हम कॉम्बिनेशन, जैसे कि मैं अपनी पहली वीडियो में बता चुकी हूँ कि हेयर लॉस के लिए हम कॉम्बिनेशन ट्रीटमेंट भी यूज़ करते हैं। जैसे हम डर्मा रोलर कर रहे हैं, उसके बाद फिर पीआरपी करते हैं, उसके बाद मेसोथेरेपी करते हैं। तो इस तरह से हेयर लॉस का ट्रीटमेंट किया जाता है। और पीआरपी का अगर हमें रिज़ल्ट देखना है तो 2 से 3 महीने में इसका रिज़ल्ट दिख जाता है हमें। लेकिन अगर बेस्ट रिज़ल्ट देखना है तो उसके लिए 6 से 9 महीना लगता है। पीआरपी एक बहुत ही सेफ़ प्रोसीजर है और इसको करने में कोई नुकसान नहीं है। अब अगर हम बात करें ये पेशेंट की, तो हम लोग ने जब ये मेरे पास आए थे तो बहुत ज़्यादा हेयर लॉस हो रहा था, तो मैंने इनको फिर टैबलेट्स, ओरल टैबलेट दिया, मेडिसिन्स दिया। उसके बाद साथ में डर्मा रोलर और मेसोथेरेपी, और अब हम इनका पीआरपी कर रहे हैं। तो टैबलेट और मेसोथेरेपी के बाद और डर्मा रोलर करने के बाद ही इनका काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट आया। लेकिन चूँकि हम कॉम्बिनेशन ट्रीटमेंट कर रहे हैं और पेशेंट का पूरी तरह से 100% रिज़ल्ट मिले, इसलिए पीआरपी भी करते हैं। तो पीआरपी का करने के बाद अब देखते हैं कि इनका और कितना अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। ये इनके बाल जो है बहुत ज़्यादा हेयर लॉस है और हेयर की थिकनेस बहुत ज़्यादा कम है और हेयर इनके बहुत फ्रीज़ी है। तो इसलिए हम पीआरपी कर रहे हैं ताकि इनके हेयर हेल्दी हो जाए और हेयर लॉस और भी कम हो जाए। और जो ये हम स्कैल्प देख रहे हैं ये खाली दिख रहे हैं, तो ये पूरा फिल हो जाए।